इसकी माँ का। अरे डॉक्टर साहब, इन्हें बताए चले आए, कहते तो साले को बांध के रखते। 1 घंटा से साला छटक रहा है, कूद रहा है। अबे तू टेंशन मत ले, आज साले का छटकना कूदना बंद कर देंगे। ये जो मेरे साथ नर्स को देख रहा है ना। अच्छा जी। हाँ डॉक्टर साहब, नर्स तो बड़ी गजब लग रही है। बोलेगा फालतू। ये जो नर्स है ना, अपने आँखों के जादू से सम्मोहित कर लेगी। फिर देखते हैं कैसे नहीं सुई लगता है। ये गड़बड़ है बाबा। वो देखिए डॉक्टर साहब, कहाँ चढ़ के बैठा है साला। अबे साले। नर्स, अब दिखाओ अपने आँखों का जादू और बुलाओ साले को नीचे। अजी ऊपर क्या कर रहे हैं, आइए ना नीचे। रहा नहीं जाता। डॉक्टर साहब, यही सही मौका है, लगा दो सुई। और अभी तो रुको। अबे साले मेरी नर्स को लेकर भाग गया।